दोस्तों, दुबई के बाद अब हमारे भारत में भी क्लाउड सीडिंग यानी नकली बारिश कराने का सफलतापूर्वक टेस्ट कर लिया गया है। ये टेक्निक IIT कानपुर कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट्स द्वारा इजाद कर ली गई है और 23 जून को इसका सफलतापूर्वक टेस्ट भी कर लिया गया है। दरअसल नकली बारिश कराने के लिए विमान के जरिए हवा में ऊपर पहुंचकर बादलों में सिल्वर आयोडाइड को स्प्रे के जरिए बादलों के कणों में मिलाते हैं, जिससे कण भारी हो जाते हैं और बारिश होने लगती है। इस टेक्निक द्वारा सूखे ग्रस्त इलाकों में बारिश करा कर लोगों को सूखे की मार से बचाया जा सकता है। पर एक तरह से देखा जाए तो ये प्रकृति से खिलवाड़ भी है, जो शायद ठीक नहीं है। आपकी इस बारे में क्या राय है, हमें कमेंट करके बताएं।